जय हिंद। आशा करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक ही है। आप लोगों का पढ़ाई अच्छी से चल रही है। आज हम इस वीडियो में बातचीत करेंगे सीआरपीएफ, एससीएम एंड एएसआई का जो नेक्स्ट लेवल, जो नेक्स्ट स्टेप है टाइपिंग टेस्ट यानी कि स्किल टेस्ट, वो इस वीडियो में सारी की सारी जानकारी दिया जाएगा। तो ये वीडियो शायद 2 या 3 पार्ट में होगा। पहला पार्ट में वो कैसा स्किल टेस्ट होगा, वो सारी की सारी जानकारी दिया जाएगा। पार्ट 2 में दिया जाएगा कि किसी के पास अगर लैपटॉप या कंप्यूटर नहीं है, वो मोबाइल से कीबोर्ड कैसे कनेक्ट करके वो प्रैक्टिस कर सकता है, वो दिखाऊंगा। और तीसरा वीडियो में बोलूँगा कि कौन कीबोर्ड में कौन सा की इस्तेमाल करना चाहिए अभी प्रैक्टिस के द्वारा, कौन सा की वो इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, वो जानकारी दिया जाएगा। तो वीडियो में शेष तक ज़रूर जुड़े रहिए। और एक बात बोलना चाहती हूँ, चैनल पे नया हो तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत सारी वीडियो कैंडिडेट यानी कि लोग वीडियो देखती है लेकिन सब्सक्राइब जरूर नहीं करती है, तो सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं हमारे साथ और साथ में बने रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला वाला स्टेप जो होता है कि स्किल टेस्ट फॉर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के टीम 10 मिनट्स 80 वर्ड पर मिनट। ट्रांसक्रिप्शन 50 टाइम्स दिया है कि 50 मिनट्स इन इंग्लिश, और हिंदी के लिए 65 मिनट्स फॉर एक क्या होगा स्टेनो यानी कि असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर। उससे बाद क्या रहेगा, जो स्किल टेस्ट फॉर कांस्टेबल, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल, उसके इंग्लिश टाइपिंग के लिए क्या होगा 35 वर्ड पर मिनट, और हिंदी वालों के लिए 30 वर्ड पर मिनट। इस पे एक ज़रूर बात ध्यान में रहना कि जब आप लोग प्रैक्टिस करेंगे हिंदी या इंग्लिश दोनों से, कोई एक ही लैंग्वेज को पकड़ के वो आप टाइपिंग टेस्ट करना, ठीक है, प्रैक्टिस करना। ये नहीं है कि हिंदी में कम वर्ड देना पड़ेगा तो हिंदी में चला जाओ, हिंदी में प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन वो कुछ दिन बाद ही देख सकते हैं कि वो ठीक से नहीं हो रही है तो चलो इंग्लिश में स्विच करते हैं। ऐसा नहीं करना है। पहले से हिंदी तो हिंदी, इंग्लिश तो इंग्लिश ही से ही प्रैक्टिस करना, ठीक है। उससे बाद क्या है, जो आप लोगों का हिंदी में दिया हुआ है, देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण 13 नंबर पे दिया हुआ है। देखिए रिमेंगटन गेल की लेआउट विथ मंगल फंड स्पेसिमेन ऑफ मंगल फंड विल बी अवेलेबल वेबसाइट, ठीक है। मंगल फंड में ही होगा हिंदी, जो हिंदी वालों जो टाइपिंग टेस्ट होगा करेंगे। और इंग्लिश के लिए तो कोई भी होगा, कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। और एरर रहेगा, देखिए 5% जो एरर होगा वो आपको अलाउ करेगा यानी कि छूट दिया जाएगा, लेकिन 5% से ज़्यादा होगा तो वो नहीं अलाउ होगा। यानी कि कैसा स्पेलिंग मिस्टेक या फिर जो दिया हुआ है आर्टिकल उसको गलत में लिख दिया, कोई भी वर्ड गलत लिख दिया, वो 5% तक ही वो आपको छूट मिल सकता है, उससे ज़्यादा नहीं मिल सकता है। और एक बात देखिए, ये टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा, देखिए एक आपको शायद एक पर्ची या कोई भी पेपर देगा, उससे बाद उसको देखकर आपको टाइप करना पड़ेगा, या फिर वो तो सीआरपीएफ तो कंफर्म नहीं किया है कैसे होगा। या फिर आप लोगों को जैसा होता है ना कि एक कंप्यूटर में लिखा आएगा, उसको ठीक ठाक से टाइप करके वो ऐसा वाला जो होता है ऐसा होगा, या इस दोनों में कोई भी ऐसा एक ही हो सकता है। तो आप लोग जरूर में इसको ध्यान देना है। लेकिन और एक बात बोलना चाहती हूँ कि ऐसा कंफर्म नहीं किया गया है सीआरपीएफ एससीएम के द्वारा। उससे बाद क्या हो गया कि नो रिक्वेस्ट रीटेस्ट, देखिए लिखा है नो रिक्वेस्ट फॉर रीटेस्ट एक्सेप्टेड विल बी एक्सेप्टेड, यानी कि कोई भी रीटेस्ट के लिए अपायर किया तो वो नहीं हो सकता है। ये हो गया नंबर 1 पर वीडियो, ठीक है। और नंबर 2 में दिखाऊंगा कि कैसे वो की यानी कि आप लोग जिसका मोबाइल है सिर्फ, उसका कोई लैपटॉप या कंप्यूटर नहीं है, वो कैसे कीबोर्ड के द्वारा वो मोबाइल से कनेक्ट कर सकते हैं, उसी की वीडियो वो हम दिखाएंगे। तो चलिए देखते हैं।
तो देखिए, ये जो एक कनेक्टर है, देखिए आप हमारा तो ट्राइपॉड या कोई भी स्टैंड नहीं है, तो हम हाथ से पकड़ के वीडियो कर रही हैं, तो आपको शायद दिखाई दे रही है जो ये वाला एक दिखाई देता हूँ, देखिए ठीक से दिखाई देता हूँ। देखिए, ये एक कनेक्टर मिलता है दुकान या ऑनलाइन पे भी आप ले सकते हैं। ये हमारा सी टाइप वाला है कनेक्टर। तो अगर किसी को USB 3 चाहिए तो वो भी मिल जाएगा मार्केट से, देख ठीक है। मैं कहना चाहता हूँ, देखिए कि किसी के पास अगर कोई लैपटॉप या डेस्कटॉप नहीं है तो सिर्फ स्मार्टफोन ही है, वो कैसे करे, कैसे प्रैक्टिस करे। तो एक कीबोर्ड खरीद सकते हैं, ठीक है। मार्केट से ज़्यादा नहीं मिलेगा दाम, वो 200 दो 250, वो 300 ऐसे ही आसपास से ही मिल जाएगा, ठीक है। वो अगर ले सकते तो बहुत बहुत अच्छा होगा। और इस कनेक्टर भी इतना ज़्यादा दाम नहीं है, बहुत रिजनेबल प्राइस में मिल जाएगा, ठीक है। वो कैसे करना कनेक्टिंग, देखिए ये जो यूएसबी नहीं है, ये जो कीवर्ड का जो जैक होता है, ठीक है। इसको ऐसे कनेक्ट करना, ठीक है। ऐसे ऐसे कनेक्ट करना, दिखाई देता हूँ, ठीक है। ऐसे कनेक्ट करके, ठीक है। तो सॉरी, मेरा पास ऐसा तो पहले बोला था कि क्या कोई ट्राइपॉड या तो कोई भी नहीं है, तो इसीलिए हाथ में पकड़ के वीडियो करना पड़ रही है। तो देखिए ऐसे वो जोड़ दिया, जॉइंट कर दिया, ठीक है। उससे बात क्या करना है, देखिए एक मोबाइल है, देखिए दिखाई देता हूँ। ये जो मोबाइल है ना, मोबाइल में जो चार्जिंग पॉइंट होता है ना, मोबाइल में जो चार्जिंग पॉइंट होता है, उसी से ही आप, वो फोकस ठीक ठाक से नहीं हो रही है, फोकस ठीक ठाक, हाँ अभी फोकस ठीक ठाक हो गया। देखिए ये USB 3 वाला है, ये USB 3 पोर्ट है, इसमें तो USB C नहीं जाएगा। तो USB C वाला ही जो चार्जिंग पॉइंट होता है, उसमें आप ऐसे कनेक्ट कर दीजिए और कनेक्टिंग हो जाएगा कीबोर्ड। कनेक्टिंग हो जाने के बाद ही आप लोग मोबाइल में एक एप्लीकेशन होता है MS वर्ड एक्सेल एप्लीकेशन, आज के ज़माने में सभी एंड्रॉयड पर ही मिल जाएगा। वो अगर नहीं मिला तो प्ले स्टोर या जो आपका जो मोबाइल स्टोर है उसमें से मिल जाएगा, ठीक है। वो डाउनलोड करके ओपन करके आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो हम प्रैक्टिस कैसे करते हैं वो तो अभी तो नहीं दिखा सकता है, क्योंकि एक हाथ में मोबाइल पकड़ के वीडियो करना पड़ रही है। तो ऐसे कैसे कनेक्ट करना है बोल दिया है, और कैसे मार्केट से कहाँ कहाँ मिलेगा वो भी बोल दिया, और भी अरेंज करके अभी से स्टार्ट कर देना टाइपिंग के लिए, ठीक है। जिसका बहुत अच्छा एग्ज़ाम हो गया है, एग्ज़ाम यानी कि आपको लगा कि प्रीलिम से क्वालिफाई हो जाएगा, तो वो लोग आप आज ही से शुरू कर दीजिए, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट इतना इजी नहीं है, बहुत ही टफ है। आप लोगों को लगता है कि 30 वर्ड्स पर मिनट वो आसानी से हो जाएगा, ऐसा नहीं है भाई, ऐसा नहीं है, बहुत ही मेहनत लगता है, बहुत ही टफ है। तो ये हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम बोलेंगे कि कौन कौन सा कीवर्ड कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, वो देख लीजिए। तो देखिए इस सेशन में हम बातचीत करेंगे कि कौन सा कीवर्ड और की कैसे इस्तेमाल करना चाहिए और कैसा नहीं करना चाहिए। पहले से बोल देता हूँ, बता देता हूँ। देखिए ये जो बैक स्पेस होता है ना, ये बैक स्पेस एग्ज़ाम के जब एग्ज़ाम देंगे आप लोग, ये काम नहीं करेगा, ठीक है। इसको बंद कर दिया जाएगा ऑटोमेटिकली। और जो एंटर शिफ्ट शिफ्ट शायद रहेगा, हाँ शिफ्ट वो काम करेगा। एंटर बैक स्पेस, ठीक है। ये दोनों या तीनों, शिफ्ट भी शायद नहीं अलाउ करेगा। ये तीनों की तीनों जो की है वो बंद कर दिया जाएगा। यानी कि आप लोग कोई भी वर्ड, अगर शायद कोई भी वर्ड लिख देता है, शायद व्हाट इसका स्पेलिंग आप लोगों का एच के जगह में एस कर दिया, ठीक है।
वो आप लोगों को लगता है कि बैक स्पेस देता हूँ, बैक स्पेस काम नहीं करेगा, ठीक है। तो ये ज़रूर ध्यान में रखना। और टाइपिंग अच्छी तरह से, अभी बहुत टाइम है, अभी बहुत टाइम है। दिन में पढ़ाई के छोड़कर आधा या 1 घंटा, 1 घंटा या 1 घंटा आप प्रैक्टिस करो दिन में। आज से वो शुरू शुरू से ही बढ़ाते रहेंगे, बढ़ते रहेगा। और पहले जब, और एक बात बोल देता हूँ कि आप जो पहले टाइपिंग करने आओगे ना, आप लोगों को जो ये जो होता है ना, हाथ में बहुत ही दर्द होगा, बहुत ही, दोनों हाथ में बहुत ही दर्द होगा। तो वो सहना भाई पड़ेगा, क्योंकि भाई गवर्नमेंट जॉब लेना पड़ेगा, वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट। तो आप लोगों को तो कोई भी अफोर्ड करना होगा ना। तो इसलिए कह रहा हूँ कि दिन में ज़्यादा नहीं, 1 घंटा प्रैक्टिस करिए, वो सफिशियंट हो जाएगा। और एक बात बोल दिया पहले, जैसे बोल दिया कि हिंदी या इंग्लिश कोई भी एक को लेकर चलिए, एक ही से प्रैक्टिस करिए, दोनों में एक साथ में नहीं लेना है, ये बोल दिया। और टाइपिंग कैसे होता है मैं तो दिखाई देती, लेकिन वो पकड़ने के, मोबाइल पकड़ने में कोई ऐसा ये व्यवस्था नहीं है हमारे पास, नहीं तो दिखाई देती कैसे करना होता है। तो चलिए अगला वीडियो में शायद हम अरेंज कर रही हैं। आप लोग, आप अगर सपोर्ट करेंगे तो वो शायद जल्दी में आ जाएगा। और एक बात बोलना चाहती हूँ, वीडियो बहुत सारे लोग वीडियो देखती है, लाइक करती है, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करती है। तो सब्सक्राइब करिए, हमारे साथ जुड़ी रहिए, ये ऐसा बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेने के लिए, देखने के लिए। और लाइक करिए ज़रूर, और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर भी कर सकते हैं। गुड डे, थैंक यू।